दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। ये हमर दोस्तों, हमर H3 और इसमें आ रही है मिसिंग। इंजन वाइब्रेशन आ रहा है और चेक करेंगे अभी कि इसमें फॉल्ट क्या आ रहा है। कंप्यूटर से स्कैन करेंगे कि क्या फॉल्ट आ रहा है। और ये दोस्तों कंप्यूटर का डिवाइस, इसका वाईफाई और ये कंप्यूटर। और इससे पहले दोस्तों कि मैं आपको ये बताऊं, चेक करें कि क्या इसमें फॉल्ट है। और मेरी ये गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और शेयर करें। और हमारी दोस्तों ये कोशिश रहेगी कि बहुत आसान तरीके से मैं आपको ये फॉल्ट जो है बताऊं। तो दोस्तों अभी स्कैन करेंगे। ये स्कैनर है। अभी जो है दोस्तों जाएंगे इसके सिस्टम में। डायग्नोज हमर जो है GM कंपनी का है। और ऑटो स्कैन करेंगे। ऑटो स्कैन करने के बाद जो है इसका जो है चेसिस नंबर जो है रीड करेंगे। ये रीड करेंगे चेसिस नंबर, और ये आ गया इसका चेसिस नंबर। ठीक है दोस्तों, चेसिस नंबर आने के बाद इसमें ओके कर देंगे कि यही है। और अभी जो पूछ रहा है कि कंप्यूटर हमसे पूछ रहा है कि ये इसमें गियर जो है मैनुअल है या फिर ऑटोमेटिक है। इसमें जो है ऑटोमेटिक स्पीड है, 4 स्पीड। और ये भी कंप्यूटर पूछ रहा है हमसे कि इसमें रेडियो जो है सादा वाला है या जिसमें वो रेडियो है जिसमें नेविगेशन है। इसमें रेडियो दोस्तों ये देखिए, ये रेडियो है और ये नेविगेशन रेडियो है। ये रेडियो नेविगेशन है और इसमें नेविगेशन रेडियो है। ये रहा नेविगेशन रेडियो। और मॉडल क्या है, कौन सी गाड़ी है, ये सब चीज़ें अभी जो है क्लिक करें कि हाँ यही है, यस यही है। ठीक है जी। अभी इसको डायग्नोज में जाएंगे, डायग्नोज चेक करेंगे, फिर ऑटो स्कैन में जाएंगे। ऑटो स्कैन में जाएंगे। अभी स्कैनिंग होने लग गया। स्कैनिंग होने लग गया तो इसमें पूरे फॉल्ट आएंगे। कौन कौन से फॉल्ट हैं। नेविगेशन, ये इंजन का एक फॉल्ट है और नेविगेशन रेडियो के 2 फॉल्ट हैं। थेफ्ट डिटरेंट मॉड्यूल का एक फॉल्ट है। लेकिन दोस्तों हमें ये जो रेडियो का है और थेफ्ट का जो फॉल्ट है हमें वो नहीं चेक करना है। हमने चेक करना है जो इसका मिसिंग आ रहा है। ये इंजन का एक फॉल्ट है। ये चेक करेंगे कि इसमें क्या है आगे फॉल्ट, एक्चुअल फॉल्ट क्या है, कहाँ फॉल्ट है, प्रॉब्लम किधर है, हमने वो देखना है। अभी इसको ओके करेंगे। ओके करेंगे तो ट्रबल कोड जो है उसमें जाएंगे। अभी इसको कोड को रीड करना है, उसमें देखना है क्या प्रॉब्लम है। कोड को रीड किया। इसमें करंट और हिस्ट्री, करंट और हिस्ट्री में हम लोग जाएंगे, यानी जो पहले का फॉल्ट है और अभी का फॉल्ट है। करंट यानी अभी का, हिस्ट्री यानी जो पहले का है।
जो पुराना फॉल्ट है वो चेक करेंगे। और इसमें दोस्तों ये आ रहा है कि इंजन मिसफायर है डिटेक्टेड। इसमें ये साबित हुआ कि इंजन मिसफायर है और इसमें फॉल्ट जो है नंबर इसका P0300-00। और दोस्तों हम इसको ये देखिए दोस्तों, ये हमने कंप्यूटर को वाईफाई से जोड़ रखा है। ये जो है बैटरी के साथ वाईफाई का इसका साइन आ रहा है, ये वाईफाई से जुड़ा हुआ है। और अभी जो है हम लोग चेक करेंगे कि ये फॉल्ट एक्चुअल है क्या, क्योंकि इसका यूट्यूब से या गूगल से चेक करेंगे। ये अभी जो है सर्च करेंगे कि क्या फॉल्ट है। ये भी फॉल्ट होएगा सर्च। ये देखिए दोस्तों, ये गूगल आ गया, गूगल का साइन। और ये इसका बफरिंग हो रहा है। ये इसमें फॉल्ट OBD2 ट्रबल कोड, ये रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड। अभी इसमें फिर आगे जाएंगे। अब ये दोस्तों ये देखिए इसमें फॉल्ट क्या क्या बता रहा है। ये इसमें फॉल्ट जो है सिम्टम्स बता रहा है कि कौन कौन से सिम्टम्स हैं। द इंजन में बी हार्डर टू स्टार्ट, द इंजन में stumble and or hesitate. Other symptom may also be present. नीचे बता रहा है कि faulty spark plug और wires, faulty coils, faulty oxygen sensor, faulty fuel injector, burned exhaust valve, faulty catalytic converter। लेकिन दोस्तों ये फॉल्ट और भी बता रहा है, लेकिन जो मोस्टली इसमें फॉल्ट होते हैं वो या तो स्पार्क प्लग के या कॉइल के या ऑक्सीजन सेंसर के। यही मोस्टली जो है ज़्यादातर जो है यही फॉल्ट होते हैं। ओके दोस्तों, लेकिन हम लोग जो है इसका स्पार्क प्लग, कॉइल और फ्यूल इंजेक्टर जो है इसके क्लीन करेंगे। इंशाअल्लाह ये इसका जो है फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। ओके जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। और आपको ये हमारा वीडियो कैसे लगा हमें ज़रूर आप जो है कमेंट करके बताएंगे। ओके दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल।